Disclaimer: video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under Section 107 of the Copyright Act 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, comment, news reporting, teaching, scholarship, and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit, educational or personal use tips the balance in favor of fair use. एक गीत जिसके शब्द, जिसके सुर, जिसके स्वर कोटि कोटि हिंदुस्तानियों की रगों में, दिलों में, दिमाग में जगह बना चुके हैं। म्यूजिक किताबों में ये लिखा नहीं कि फूलों में भी दिल होता है। अच्छा, बोले ऐसा होता है। किताबों में ये लिखा नहीं कि फूलों में भी दिल। इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? क्या तकलीफ है इनको? बवासीर एक आम समस्या है। इसके लिए वैद्य ऋषि का अर्शकल्प एक सेफ और क्लिनिकली टेस्टेड आयुर्वेदिक फॉर्मूला है। ये ब्लीडिंग व सूजन को कंट्रोल करने में ज्यादा असरदार है। 40 सालों का विश्वास, वैद्य ऋषि का अर्शकल्प। पैकिंग 3 दिन 3 खुराक। कवि के शब्द पूज्य नहीं कि फूलों में भी दिल होता है, पर जिस तरह तू मिलती है किताबों पे मुझे शक होता है। का स्वर, मैंने मम्मी से पूछा, दीदी के स्वर ने उसमें जो जान भरी है हमें झकझोर दिया। मैंने मम्मी से पूछा फूलों में दिल होता है क्या? मम्मी शर्मा के बोली अपने डैडी से पूछो। डैडी बोले इम्पॉसिबल। ये सुर, ये स्वर, ये शब्द कान तक सीमित नहीं रहते। सिर्फ मन को प्रसन्न करते ऐसा नहीं है, वे दिल को छू जाते हैं, दिल में एक दर्द पैदा करते हैं। मम्मी लड़ने लगी, डैडी डरने लगे। Wait a minute. Who are you? पर जिस तरह तू मिलती है मुझे डैडी पे भी शक होता है। Stop it. Get some help. किताबों में ये लिखा नहीं कि फूलों में भी दिल होता है, पर जिस तरह तू मिलती है किताबों पे मुझे शक होता है। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। ऐसे ही पोलियो की खुराक न लेने से पोलियो आपके बच्चे को पकड़ सकता है। भारत पोलियो मुक्त है, पर दुनिया नहीं। ये वायरस दोबारा देश के अंदर प्रवेश कर सकता है। इसलिए जन्म से लेकर के 5 साल तक हर बार अपने बच्चे को पोलियो की खुराक दिलवाइए जरूर। 2 बूंद हर बार, जीत रहे बरकरार। मैंने गूगल पे ढूंढा, मैंने टीचर से पूछा, मैं नासा गया, इसरो गया। सबसे आखिर में मैंने आइंस्टीन से पूछा। एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। 119 पे इतनी अच्छी पार्टनरशिप चल रही थी। ओ भाई, मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। नहीं।